हेलो फ्रेंड, कैसे आप सब लोग। आज सुबह 10:30 बजे इतनी तेज़ बारिश ज़्यादा हो रही थी, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी। और फिर मैं घर पे बैठे बैठे बोर हो रहा था। मैं चला गया गुरुद्वारा साहिब, वहाँ पे दिन में चला गया था मैं गुरुद्वारे में। और आप देख सकते हो पूरे रास्ते में पानी ही पानी भर गया था, बहुत ज़्यादा पानी भर गया था, क्योंकि फरीदाबाद में पानी भर जाता। और मैंने आके गुरुद्वारे में देखा, ये दोनों तैयार होकर बैठे थे गीता कॉलोनी जाने के लिए बहुत देर से, बट मगर बारिश नहीं रुक रही थी। उसके बाद में इन्होंने ऑटो बुलाया, ऑटो में चढ़ के दोनों जने ये चले गए गीता कॉलोनी के लिए। बट मगर ऑटो में गीता कॉलोनी नहीं गए थे, ये सिर्फ मेट्रो तक गए थे, जो कि 100 मीटर पे था। फिर शाम को मैं चला गया हरमीत को लेने, और जाम में रोज की तरह फंस के उसके बाद में हरमीत के ऑफिस से बाहर देखा तो बहुत ज़्यादा पानी भरा पड़ा था। उसके बाद में हम आ गए वापस घर पे। इसी तरह मिलते हैं नेक्स्ट मिनी व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।